अरे सुनो, मैं ब्रेड बोल रहा हूँ। तुम लोग मुझे रोज सुबह नाश्ते में खाते हो, लेकिन क्या तुम्हें पता है मुझे हर दिन ज्यादा खाना शरीर के लिए अच्छा नहीं होता। और एक काम तो तुम लोग अक्सर करते हो, मुझे खरीद कर फ्रिज में कई दिनों तक रख देते हो, फिर निकाल कर खा लेते हो। अरे भाई, ऐसा मत करो। ज्यादा दिन फ्रिज में रहने से मैं सूख जाता हूँ, सख्त हो जाता और मेरा स्वाद भी खराब हो जाता है। कभी कभी मुझ पर फफूंदी भी लग सकती है, तब मुझे खाओगे तो पेट खराब हो सकता है। सफेद ब्रेड में रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट ज्यादा होता है और फाइबर कम होता है, इसलिए यह बहुत जल्दी पच जाता है और खून में शुगर का स्तर तेजी से बढ़ा सकता है। लंबे समय तक ज्यादा खाने से टाइप 2 डायबिटीज होने का खतरा बढ़ सकता है। इसलिए ध्यान रखो, मुझे ज्यादा मत खाओ और फ्रिज में बहुत दिनों तक रखकर मत खाओ। ताजा खाओ और नाश्ते में फल, अंडा और सब्जी भी शामिल करो, तभी शरीर स्वस्थ रहेगा।